आज आप लोगों को हम रोबोट बनाने सिखाने जा रहे हैं। एक सिंपल सा आपको बोट बनाने के लिए सिंपल सा आपको 2 मीटर लेना है, 2 मोटर लेना है डुअल शॉफ्ट का, जो आपको अमेजन पे मिलेगा, और इसके साथ 4 व्हील भी है जो आपको 400-500 रुपया मिलेंगे। बनाने के लिए सिंपल सा क्या करना है, ये आपका आइसक्रीम का स्टिक ले लेना है, आइसक्रीम स्टिक ले लेना है। उसके बाद ग्लू गन है, ये ग्लू गन का यूज करना है। बस क्या करना है, इसको ये देखिए ग्लू गन से इसको यहाँ चिपका देना है, इधर भी चिपका देना है। ऊपर से देखिए ये इसको इस तरह से चिपका दीजिए, ये इस तरह से इसको चिपका दीजिए। उसके बाद क्या कीजिए, इस साइड बेस से भी चिपका दीजिए, एक चिपका दीजिए। इसको भी इधर से आप इसको इस तरह से चिपका दीजिए, बन गया। ये आपका बोर्ड बनकर तैयार हो गया। अब इसमें बस काम क्या है, 2 वायर लेना है। ये आपका 2 वायर यहाँ से कनेक्ट कर लेना है, यहाँ से और यहाँ से कनेक्ट कर लेना है, और एक एच डब्ल्यू बैटरी जो है इस पे रख देना है। एच डब्ल्यू बैटरी रखने के लिए ये है, देखिए एच डब्ल्यू बैटरी को क्या करेंगे, इस पे रख देंगे। एच डब्ल्यू बैटरी को इस पे रख देंगे। आपका सिंपल सा बोर्ड बन के तैयार। अब 2 काम करना है, ये दोनों में व्हील लगा देना है, ये दोनों में व्हील लगा देना है, और उसके बाद जोड़ देना है। अब इसमें व्हील लगा दिए, इधर भी व्हील लगा दिए, इधर भी व्हील लगा दिए, इधर भी व्हील लगा दिए, और 2 तार लगा के इसमें जोड़ दिए, और दोनों का डायरेक्शन एक ही होना चाहिए। अब चलिए चेक करते हैं। ये देखिए आपका बन के तैयार हो गया, चलने के लिए तैयार है। अब इसको कनेक्ट करना, यहाँ पर आप स्विच लगा सकते हैं, मेरे पास अभी फ़िलहाल स्विच नहीं है। चलिए देखिए ये बन के तैयार हो गया। बस चलिए अब इसका टेस्टिंग करते हैं। चलिए अब टेस्टिंग करते हैं। टेस्टिंग के लिए बस ये दोनों तार को कनेक्ट कर देना है और इसको छोड़ देना है, तो ये आपका चलना स्टार्ट हो जाएंगे। चलिए इसको क्या करते हैं, कनेक्ट कर देते हैं और इसको छोड़ देते हैं। फिलहाल तो ये तार ही टूट गया है। टेस्टिंग के लिए ये रेडी है। चलिए इसको जोड़ देते हैं और देखते हैं कितनी दूर तक जाता है। तार छूट गया है शायद, लगता है। देखिए सिंपल सा आपका बोर्ड बन के तैयार हो गया है।